सुंदर वाटरफॉल है और यहाँ साल भर पानी रहता है। आओ तो हम अब चल के देखते हैं। तीरथगढ़ वाटरफॉल जो है ये 300 फीट ऊंचा वाटरफॉल है, जो कि देश के बहुत सारे ऊंचे वाटरफॉल में से एक है। ये दक्षिण पूर्व जगदलपुर से 35 किलोमीटर दूर है। ये स्टेयर्स वाटरफॉल है, यहाँ पर पानी स्टेयर्स से बहता है। बहुत ही सुंदर वाटरफॉल है। कैंगर वैली नेशनल पार्क के पास ये वाटरफॉल है, कैंगर वैली के अंदर आता है।